कौड़ा जरूर है जी ये, पर फायदेमंद बहुत है। बच्चे भी मेरे नाल दी हेल्प कर रहे हैं। को चैनल को लाइक करना करना अकाल जी, की हाल चाल हो वधिया ही होगे। तुहाडा अपने चैनल सिंपल डिंपल फूड ते तुहाडा स्वागत हैगा जी। जिवें हुण जी करोना की महामारी चल रही है, घरां विच सब नूं बुखार हो रहे ने। मैं तुहानूं ना घरेलू नुस्खा बना के दिखाऊंगी। जिवें सानूं आसानी नाल नीम मिल जाता है, गलोए मिल जाते हैं, तुलसी के पत्ते मिल जाते हैं। सारी चीज़ों का तुहानूं मैं जिहड़ा घर विच आसानी नाल तरीका बना के दिखाऊंगी काढ़ा। देखो जी, आसानी नाल नीम मिल जाता है। नीम की ना कच्ची कच्ची जी असी जेडे कच्चे कच्चे पत्ते होंगे ना ये लेने हैं नीम के। ये तुलसी लग रही है जी, तुलसी के पत्ते थोड़े जे, थोड़े जे मरवे के पत्ते, ये भी बहुत फायदेदार होंगे हैं बैबादी वास्ते। एक गलो की डंडी है जी, मेरे को थोड़ी जी ऊपर लगी हुई है बहुत ज़्यादा, मैं डंडी तोड़ ली। का पत्ता भी, एक पपीते का पत्ता, एक पपीते का पत्ता, 2-4 अमरूद के पत्ते। ये बच्चे भी मेरे नाल की हेल्प कर रहे हैं। पहले मैं इन्हू धो लाँगी जी। थोड़ा जिहा जी आसानी नाल घर विच चीज़ां मिल जांदियां जी, जिवें अजवैन, दालचीनी भी गले वास्ते, खांसी वास्ते बहुत अच्छी होंदी है। मिश्री भी साडे खराश वास्ते बहुत अच्छी होंदी है। काली मिर्चां, सौंफ, ये भी आसानी नाल सारी चीज़ां जी घर विच मिल जांदी है। सानू आसान तरीके नाल हरेक दे घर विच होंदी ही है। एक बारी जरूर काढ़ा बना के तुसी पियो हफ्ते विच। मैं 3 गिलास पानी दे पाऊंगी जी इहदे विच। ये सारा समान इहदे विच पा दूंगी जिहड़ा मैं फिर दिखा दिंदी हां तुहानूं वारी एक बारी। पपीते दे पत्ते, गलो दी डंडी, असीं इहनूं थोड़ा जिहा कुट लांगे। अमरूद के पत्ते, तुलसी, मरवे के पत्ते, अमरूद, गलो जी तुसी थोड़ा जिहा कुट लेना उन्होंने अच्छी तरह। ये सारी चीज़ां मैं विच पा दूंगी दे। ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਇਨ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾੜਨਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ 4 ਗਲਾਸਾਂ ਦੇ 3 ਗਲਾਸਾਂ ਦੇ 1.5 ਗਲਾਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰਹਿ ਜਵੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਟੋਕ ਨਾ ਰੱਖ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਹਫਤੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਪੀਓ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਹਫਤੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਪਿਆ ਕਰੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ। ਕੜ ਕੇ ਮੇਰਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਅੱਧਾ ਹੋ ਗਿਆ। टाइम मम्मा काढ़ा उबल गया। हाँ जी, ਹੁਣ उबल गया ये। काढ़ा जिहड़ा हैगा थोड़ा कोसा जा हो गया। जिन्ने तुसी पी सकते हो उन्ना ही ले आओ। इनू असीं स्टॉक करके फ्रिज विच भी रख सकते हैं 1-2 दिन वास्ते। और अद्धा क चम्मच जिहड़ा हैगा शहद दा पा लो। इहदे च शहद खांसी वास्ते बहुत वधिया हुंदा है। टाइम मम्मा शायद से ये हल्का सा मीठा बन जाएगा। हाँ, थोड़ा खट्टा मीठा सा हो जाएगा ये। हमें टेस्टी लगेगा पीने में। ये तो कौड़ा लगता है। तुहाडे चॉइस है जी, तुसी काला नमक भी पा सकते हो। जे तुसी पाना चाहते हो थोड़ा जिहा काला नमक पा लो। देखो जी, काढ़ा बन के मेरा तैयार है। एक बारी जरूर तुसी भी ट्राई करो बना के।
ਹੈਗਾ ਜੀ ਇਹ, ਪਰ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਬਹੁਤ ਹੈ। चलो गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियोस एंड बाय बाय। लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी और नेक्स्ट रेसिपी आपको कौन सी देखनी है। बाय बाय।